हाय गाइस, मैं जस्ट कॉलेज से आई थी। मैं बहुत ज़्यादा थक रही थी। आते ही मेरी पीछे वाली आंटी बोलती कि तेरा पार्सल आया। तो मैंने सोचा चलो ठीक है, अनबॉक्सिंग कर लेते हैं, साथ में व्हाट एवर वर्सेस व्हाट आई गॉट की वीडियो भी शूट हो जाएगी। तो मैंने जल्दी जल्दी मीशो से आया हुआ ये ए लाइन कुर्ता सेट खोला। इसमें साथ में थैंक यू कार्ड भी आया था। ये 362 रुपीज़ का था। ऑनलाइन पेमेंट करने पर मुझे 337 का पड़ा। रेयॉन फैब्रिक में एक्स्ट्रा स्मॉल साइज़ मैंने ऑर्डर करा था। इसकी सिर्फ सिल्वर वर्क है, सिल्वर कलर का, बाकी पूरा सेट प्लेन था। वाइट कलर का साथ में शरारा भी आया था। ये मैं चेंज करके आ गई। पहनने के बाद ये मुझे बहुत अच्छा लगा। एक्स्ट्रा स्मॉल साइज़ था तो इसलिए मुझे बिल्कुल फिटिंग में अप्रोप्रिएट आया था। मुझे कोई एक्स्ट्रा खर्चा नहीं करना पड़ेगा। अगर आपको ऐसी और वीडियोज़ देखनी है तो प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब करना और इस वीडियो को लाइक करना बिल्कुल ना भूलें। थैंक यू, बाय बाय।